અમદાવાદના સાણંદમાં વિશ્વનું પહેલું સિંહ આકારનું માં દુર્ગાનું મંદિર બનવા જઈ રહ્યું છે। શાસ્ત્રોક્ત વિધિ સાથે મંદિરનું ભૂમિપૂજન કરાવ્યું। નળ સરોવર રોડ પાસે વનાડિયા ખાતે 15 વીઘા જમીનમાં આશરે 25 કરોડના ખર્ચે આકાર પામશે દુર્ગા મંદિર। આગામી 2 વર્ષમાં મંદિરનું નિર્માણ કાર્ય પૂર્ણ કરવામાં આવશે। સતત 24 કલાક મંદિરનું નિર્માણ કાર્ય કરાશે। મંદિરમાં નિત્યક્રમ શિબિરનું પણ આયોજન કરાશે। निःशुल्क भोजन प्रसाद वितरण कराशे। निःशुल्क मेडिटेशन नी पण व्यवस्था हशे। मंदिर पटांगण में सत्संग हॉल, यज्ञशाला रहेवा माटे रूम, भोजनालय सहित नी तमाम सुविधाओ उभी कराशे। सिंहना हृदय में मानो निवास होय छे, मानो वाहन सिंह छे। एज रीते अपने सिंहनी अंदर मानी स्वरूप 21 फूट ऊँचू रहें। सिंह आकार सौथी प्रथम और सौथी मोटू माँ दुर्गा मंदिर रहें, जे ब्रह्मांडन सौथी मोटू रहें। एना सिवाय अहीं 51 शक्तिपीठों की स्थापना भी करवामां आवशे। दरेक दर्शनार्थी ने अहीं 51 शक्तिपीठ, जे एक जीवन काल में बधा माटे पॉसिबल नहीं होतु, ए दर्शन करवा मळशे। ए भारतीय संस्कृति की शू इम्पोर्टेंस है ये अपने बधाने જણાવવામાં આવશે, જેથી કરીને આપણી ભારતીય સંસ્કૃતિનો બચાવ થઈ શકે અને એમનો પ્રચાર પ્રસાર વધુમાં વધુ થઈ શકે। વર્ષ 2048માં 10 ગ્રામ સોનું 13 લાખમાં વેચાશે, આ દાવો કરી રહ્યા છે રાજકોટના જેમ્સ એન્ડ જ્વેલરી એસોસિએશનના પ્રમુખ મયુરભાઈ સોનીનું કહેવું છે કે વર્ષ 2000 બાદ 24 વર્ષમાં સોનાના ભાવમાં ધરખમ વધારો થયો। 24 વર્ષ પહેલા એટલે કે 2000ની સાલમાં 10 ગ્રામ સોનું 4,493 રૂપિયામાં વેચાતું હતું। 2010માં આ ભાવ 19,000ને પાર પહોંચ્યો અને 2020માં 48,000એ પહોંચી ગયા। એમાં પણ 2024માં દિવાળી પર સોનાના ભાવ 80,000ને પાર કરી ગયા। જે રીતે સોનાના ભાવ વધી રહ્યા છે તેનું આંકલન કરવામાં આવે તો આગામી 24 વર્ષ બાદ 10 ગ્રામ સોનાના ભાવ 13 લાખ કે તેનાથી પણ વધુએ પહોંચી શકે છે। આ 13 લાખ કહું છું એ કોઈ પણ ભી ભૌગોલિક કોઈ પરિસ્થિતિ પરિબળો કામ ન કરે ત્યારે આપણે જે રેશિયો ગણીએ કે આ 2000 થી 2024ની સાલમાં આટલા ટકા જે ભાવનો વધારો આવ્યો છે, તો આવનારા વર્ષોમાં હજી વધારો 10 ગ્રામ છે સોનું એ 13 લાખ આસપાસ પણ પહોંચે 2048ની સાલમાં તો નવાઈ નહીં। ભાવ બહુ વધારે હતો ત્યારે લેતા બધા, પણ પરચૂર્ણ વસ્તુ લેતા। અત્યારે લગ્નનો જે પ્રસંગનો દાગીનો હોય એ બધું લેવા માટે અત્યારે એને 10 ગ્રામે 4 થી 5 હજાર રૂપિયાનો ફાયદો થાય છે। જે સોનામાં ફાયદો થાય એમ મજૂરીમાંય ફાયદો થાય, એટલે ગ્રાહક અત્યારે લે છે અને ગ્રાહક માટે અત્યારે જે આ ભાવનું છે જે એ બહુ સારું છે, સમજ્યા કે ગ્રાહકને ઘણો ફાયદો થાય છે। અત્યારે ગ્રાહકોને છે ને સોના ઉપર ટ્રસ્ટ વધતો જાય છે, કારણ કે દર વર્ષે તમે એવરેજ ગણો તો 20-25% મિનિમમ રિટર્ન મળે છે। આ વર્ષે જોવો તો હાઈએસ્ટ રિટર્ન 33% ગોલ્ડમાં રિટર્ન મળ્યું છે અને ચાંદીની અંદર 40% રિટર્ન મળ્યું છે। પણ અત્યારે જે દિવાળી પછીનો સમય છે તો એની અંદર અત્યારે 5,000 રૂપિયા 10 ગ્રામે સોનાનો ભાવ ઘટ્યો છે, તો અત્યારે ગોલ્ડન પીરિયડ છે સોનામાં ઇન્વેસ્ટ કરવા માટે, ખરીદી કરવા માટે, લગ્નનો દાગીનો લેવા માટે। નહેરુનગર હત્યાકાંડ મામલે પ્રેસ કોન્ફરન્સનું આયોજન કરાયું છે, સીધા જ જઈશું ત્યાં। ટીવી વગેરા કા એનાલાઇઝ કિયા, મોબાઈલ કા જિતને ભી ઉસકે ક્લુ થે, હ્યુમન ઇન્ટેલિજન્સ સે ક્લુ લેકે એક સેન્સેશનલ કેસ જો બના થા ઉસકો પુલિસ ને ડિટેક્ટ કર લિયા હૈ ઓર યે એક સુપારી કિલિંગ યે નિકલી હૈ ઓર જો મર ગયા જે જે મરણ જનાર જો બધા રામજી હૈ ઉસી કે ભતીજે ને ઇસકા મર્ડર કરાયા હૈ। ઉસકા ભતીજા અશોક વો ભી સિરોહી સે હૈ ઓર યે જો ડેથ જિસકી હુઈ હૈ વો ભી સિરોહી સે ઓરિજિનલી હૈ, દોનો હી ફ્રૂટ કી યે ધંધા કરતે હૈ ઓર ઇનકા જો અશોક હૈ જો ઇસમેં મેઇન ઇસકા જો ભતીજા હૈ ઉસકે ફાધર કા ભી લગભગ 1 સાલ પહેલે મર્ડર હુઆ થા સિરોહી મેં, ઓર ઇસકો લગતા થા કે જો યે બધાજી હૈ ઇસકા લડકા શાયદ મેરે ફાધર કે મર્ડર મેં इन्वॉल्व है, और इनका जमीन 40 बीघे जमीन है करीब 2 करोड़ से ऊपर की कॉस्ट की, उसका भी झगड़ा कोर्ट में चल रहा है। तो उसको देखते हुए ये अशोक ने सुपारी एक अनु राजपूत एक जो है उसको इन्होंने 25 लाख में सुपारी दी, और अनु राजपूत और कुलदीप और एक अंकित भदौरिया ये 3 लोगों ने मिल के उस पर फायरिंग की और फायरिंग करके उसका मर्डर किया। और हमारी टीम ने ये तीनों फिर यहाँ से मोटरसाइकिल जो CCTV में हैं वो भाग गए थे, उसके बाद हमारी क्राइम ब्रांच की टीम ने उनको ट्रैक किया और रतलाम के पास से उनको तीन को डिटेन किया,
उनकी इंटरोगेशन में उन्होंने गुनाह कबूल भी कर लिया है और अशोक और इस पे पहले ही डाउट जो जा रहा था उसको लोकल पुलिस की तरफ से इंटरोगेशन में वो ऑलरेडी पूछपरछ में यहाँ था, तो ये केस को हमने सॉल्व कर लिया है। पुलिस ने बिल्कुल एक टीम की तरीके से काम किया है और ये केस भी हमने अभी क्राइम ब्रांच में ट्रांसफ़र भी कर दिया ताकि प्रोफेशनली इन्वेस्टिगेशन हो और इसमें आरोपी जो हैं चारों को सजा मिले। इतना ही बस, ये केस सेंसेशनल था इसलिए मुझे लगा कि मैं आपको इस केस के बारे में थोड़ा ब्रीफ करूं। हैं जी, आरोपी इसमें अलग अलग जगह से हैं, एक भिंड से है, एक मुरैना से है और ये एक कानपुर से है, जो तीन है। लेकिन ये काफ़ी सालों से यहाँ पे जो फ्रूट की जो लारी पे लोडर जो है सामान उतारने का और डालने का वो काम करते हैं और रफली एक दिन में 300-400 रुपए कमाते हैं। कैसे सभी आरोपियों ने इन्होंने कांटेक्ट किया और प्लान कैसे? नहीं, इसने जो अशोक ने सुपारी दी थी अनु राजपूत को, क्योंकि ये भी फ्रूट का धंधा करता है और ये फ्रूट की लारी वगैरह का लोडर अनलोडर ये उनका काम ये लोग करते हैं। तो वो वेपन का अभी क्वेश्चन हम कर रहे हैं क्योंकि आरोपी बोल रहा है कि अशोक ने हमको दिया है जो मेन है, और वो कह रहा है कि नहीं इन्होंने अपने आप अरेंज किया है। खाली इस देसी वैसे भिंड मुरैना में इस टाइप के देसी कट्टे वगैरह का वहाँ काफ़ी प्रेवलेंट है, तो सस्पेक्ट है कि ये अनु राजपूत ने ही वहाँ से लेके आए हैं। शूटर एक कुलदीप करके है, शूटिंग उसने की है, अनु राजपूत ये मोटरसाइकिल चला रहा था और अंकित भदौरिया उनके साथ में था। तीन जो नहीं अशोक तो जो डेथ हुई है उसका भतीजा है, उसने इसको सुपारी देने के बाद वो अपना नॉर्मल वो काम कर रहा था। उस टाइम पे मर्डर के टाइम पे अशोक वहाँ हाजिर नहीं था। एक महीने वाले में भी जो है इतनी सस्पेक्ट है कि उसमें भी मैंने देखा पेपर्स वगैरह, पुलिस ने काफ़ी उसमें भी थोड़ा मेहनत की है, लेकिन ये अशोक का ही उसमें भी इन्वॉल्वमेंट आ रहा है। मतलब उसको भी अभी क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं और अशोक राजपूत ने अनु राजपूत के थ्रू पहले भी कोशिश की है, लेकिन ये जो बाकी लोग हैं ये उसमें नहीं है। उसमें एक और कोई बंटी का नाम आ रहा है, मतलब अशोक थ्रू अनु राजपूत, कुलदीप एंड बंटी, उसका सस्पिशन जो है बंटी अभी जो पुराने वाले केस में वो अभी नहीं पकड़ा गया है। पुलिस ने उसमें भी सीसीटीवी वगैरह भी निकाले लेकिन ना तो ये विक्टिम ही बता पाया कि मेरा ही भतीजा इसमें इन्वॉल्व हो सकता है। उसने कोई विक्टिम ने ऐसा कोई क्लू भी वहाँ नहीं दिया। अभी इसके मर्डर के बाद पुलिस ने ही अपने लेवल पे उसके तीनों जो भाई थे, ये अशोक और उसके बाकी दो, उनको क्वेश्चनिंग के लिए रखा हुआ था, लेकिन जब तक शूटर नहीं पकड़े गए तब तक वो लोग उसमें उन्होंने कन्फेस नहीं किया। अभी उसने क्योंकि शूटर पकड़ लिए हैं तो अभी कन्फेस कर लिया है, तो केस FIR उसमें FIR हुई थी, उसमें पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी हुई, उन्होंने CCTV और जो भी इन्वेस्टिगेशन की, लेकिन उसमें कुछ क्लू ना तो विक्टिम की तरफ से ही आ पाया क्योंकि अपने ही कोई भतीजा कराए ऐसा कोई सोच नहीं सकता था। नहीं, पैसे 25 लाख की सुपारी दी थी लेकिन उसने अभी तक 75,000 रुपये ही इनको दिए थे, जो ये अशोक ने 75,000 रुपये ही दिए हैं। बाकी का पैसे की बात बाद में हुई थी। ये प्रेस नोट में अनु राजपूत नाम है उसका, प्रेस नोट में अशोक खेताराम जी, अशोक के फादर का नाम खेताराम जी, उसका सगा भाई है जो ये मरण गए हैं बधाराम जी, इनका सगा भाई खेताराम जी, खेताराम जी का लड़का है अशोक, खेताराम जी बधाराम जी के बड़े भाई, उनका भी मर्डर 1-1.5 साल पहले वहाँ हुआ था। नहीं, उसकी हम और भी इसमें तफ्तीश करा रहे हैं कि पुलिस का उसमें काम कैसा रहा है, कि पेपर्स अभी तो इट प्रिलिमिनरी है, उसकी हम अलग से वैसे इंक्वायरी देंगे उसकी। नहीं, उसको पुलिस ने वहाँ पे वो केस अनडिटेक्ट ऐसा बता रहा है कि सब पुलिस उनके लड़के को ले गई थी, कुछ पूछा था लेकिन कोई उन्होंने उसमें गिरफ्तार कोई किया नहीं, लाइट डिटेक्टर वगैरह के लिए वो लोग कराएंगे।
तो ऐसा उसका है? हमारे लिए तो हमारे केस में तो इट इज़ वेरी क्लियर, मतलब हमारे केस में तो सुपारी जिसने दी उसने भी कन्फेस कर लिया है और जो तीन जो मारने वाले हैं उन्होंने भी कन्फेस कर लिया है। हमारा है टोटल चार लोगों को लेके आए हैं और वो एक बार करीब एक महीने पहले वो चाकू से सुबह सुबह किसका चेक कर रहे हैं उसका जरा चेक कर रहे हैं। ये तो कह रहे हैं कि हमारा कोई ऐसा गुनाहित इतिहास नहीं है और वो फ्रूट की लारी पे खाली लोडिंग अनलोडिंग का काम करते हैं और पैसे के लालच में उन्होंने ऐसा किया है। हाँ वो फायरिंग मारने के हिसाब से, क्योंकि 25 लाख की सुपारी मारने के लिए ही दी गई थी। नहीं उसका तो एक वीक का वो बता रहे हैं कि हमने हमको क्योंकि उनको आइडिया था पहले वो कर चुके थे जो इसमें से एक जो अनु राजपूत है तो उनको आइडिया था वो भी फ्रूट का ही क्योंकि ये भी फ्रूट का ही काम ये सारे जो हैं विक्टिम भी फ्रूट का ही बिजनेस में थे और जो मारने वाले हैं ये फ्रूट की लोडर का काम करते थे। नहीं ये मध्य प्रदेश का सस्पिशन है कि मध्य प्रदेश से ये लोग लेके आए हैं बट इसकी अभी इन्वेस्टिगेशन। अमदावाद सीपीजीएस मलिक जो ये जानकारी आप रहा था कि अत्यारे पुलिस तपास क्या पहुंची छे कुछ एक इंसिडेंट्स रिसेंटली जैसे हुए हैं। अब देखो तो अब ये जो केस है इसमें पुलिस ने इतनी मेहनत की है टीम तरीके से क्राइम ब्रांच ने, मतलब आप समझिएगा रात में आपने भी सीसीटीवी देखे होंगे वो इजी नहीं था केस को, ह्यूमन इंटेलिजेंस से भी कुछ क्लू मिले और सीसीटीवी से भी और सब मेहनत करके इसको सॉल्व किया है। कुछ एक और भी इंसिडेंट्स हैं हमारा जो जैसे क्राइम के बारे में भी रेट का हम भी डिटेल मैं देख रहा था 10 महीने का, नॉट दैट देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रूवमेंट बट क्राइम का भी मैं आपको अगर बताना चाहूँ तो 10 महीना हुए हैं, 11वां महीना अभी चल रहा है, 2024 के 10 महीने में कुल अभी तक 73 खून हुए हैं जो लास्ट टाइम 10 महीने में 97 थे। तो ऐसा नहीं है कि जैसे खून में 24.7% की कमी आई है, इसी तरीके से खून की कोशिश में अभी 74 है, लास्ट टाइम 92 थे तो -19.5%। डेकोइटी इस बार 10 हैं, लास्ट टाइम भी 10 ही थी लेकिन 10 के 10 डिटेक्ट हैं। रॉबरी 96 इस बार हैं, लास्ट टाइम 122 थी, -21.3% हैं। हाउस ब्रेकिंग जो रात की घरफोड़ है उसमें भी 312 है इस बार 10 महीने में हुई है जो लास्ट टाइम 393 थी, इसमें 20% का कमी है। समाचारों में आगळ वधीए, मोरबी में स्थानिको द्वारा रोड रोकी ने विरोध करवामां आव्यो। मोरबीना पंचासर रोड पर स्थानिको श्याम पार्क सोसायटी रोड मंजूर कर्या बाद अनेक रजूआतो करवा छतां काम शुरू न कराता रोषे भराया अने रस्तो रोकी ने चक्काजाम कर्यो। मोरबीनी श्याम पार्क एक सोसायटी में रोड मंजूर थयो परंतु काम शुरू न कराता स्थानिको विफर्या। मंजूर थयेला रोडनुं काम तात्कालिक शुरू थाय तेवो स्थानिको मांग करी रह्या छे। जो कि स्थानिकों ने समझावा पोलिस पण पहुंची थी परंतु स्थानिकोए कहूं ज्यां सुधी तेओनी मांग पूरी नहीं थाय त्यां सुधी आ रस्ता रोको आंदोलन चालू रहेशे। आजकल करे छे एटले आज अमे वांदो उपाड्यो छे। 12 મહિના થઈ ગયા છે અમારો તાંબડા ઉપર લાઈટ નથી, અમાર કોઈ દિવસ આટલું પરિયત કરવા ગીધું નથી, હાલ રોડ આટો કરવા ગયા છે। રસના રોડ અધૂરો હોય ને, એક કર્યો ને એક કેમ નો બનાવ્યો, આ પ્રોબ્લેમ છે અમારામાં, તો અધૂરો મૂક્યો છે અને કર્યો નથી, એ કામ અમારું પૂરું કરે એટલે મેં કઈ નહીં બોલી, ન નગરપાલિકા જઈશું તો અહીંયા બધા ગોઠવાઈ જશે। આ રજૂઆત અમે 3-4 જગ્યાએ કરી છે, એનો કોઈ નિર્ણય આવ્યો નથી, કોઈ જવાબ આવ્યો નથી, હજી જવાબ કોઈ દેતા નથી, અને આ જવાબ અમે જ્યાં સુધી રોડ નહીં થાય ત્યાં સુધી અમે અહીંથી ડકવાના નથી, નગરપાલિકાએ જઈશું, અમે જ્યાં જવું હોય છે ત્યાં અમે પહોંચી જઈશું, પણ આ કાર્ય અમે પૂરું કરશું ને કરાવશું। પ્રશ્ન અમારો એ છે કે 8 મહિનાથી આ રોડનું કામ ચાલુ થયું છે, 50 રોડ શ્યામ 1 અને 2 નો, એમાં 2 નંબરમાં કામ
થઈ ગયું છે અને એક નંબરનો બાકી છે, અડધેથી કામ બંધ કરાવેલું છે અને તંત્રની ઘોર બેદરકારી છે. આ અમે 5-6 વખત રજૂઆત કરવા છતાં કોઈ તંત્ર ધ્યાન દેતું નથી. અમદાવાદમાં અસામાજિક તત્વો બેફામ બન્યા છે. શહેરમાં વધુ એક હત્યાનો બનાવ સામે આવ્યો. કાગડાપીઠ વિસ્તારમાં યુવકને મોતને ઘાટ ઉતારવામાં આવ્યો. છરીના ઘા મારીને યુવકની હત્યા નિપજાવાઈ. એસીપી ઓફિસ નજીકમાં જ આ બનાવ બન્યો. ઘટનાને લઈ પોલીસે વધુ તપાસ હાથ ધરી છે. અમદાવાદમાં કઈ રીતે ગુનેગારો બેફામ બન્યા છે તેનો વધુ એક પુરાવો. એસીપી ઓફિસ નજીક એક ઘટના બની. આ વારદાતમાં યુવક મોતને ભેટ્યો.